ये है L-Hist मॉन्ट। ये सर्दियों का सीज़न में बहुत यूज़ होता है। ये एल्केम कंपनी करता है, तो इसमें 15 टैबलेट रहता है। इसमें आप कंपोजिशन देख सकते हो कि मॉन्टेलियो का सोडियम एंड लेवोसिट्रिन सिट्रीजिन हाइड्रोक्लोराइड रहता है। इसका प्राइस लगभग आप लोग देख सकते हो 275 में रहता है। और इसका मेन यूज़ होता है एलर्जी, स्टफी नोज, कोल्ड, सर्दी वगैरह के लिए, स्टफी नोज, ब्लॉकेज ऑफ एयरवेज एंड एलर्जी में बहुत अच्छे काम करता है। रानी नोज भी। और हाँ, इसके डॉक्टर के बिना प्रेस्क्रिप्शन से खुद यूज़ मत करने लगना, ठीक है।